والحمدللہ شکر اللہ والحمدللہ نظروں سے نظریں ملی تو جنت سی میں کی فضائیں لب نے جو لب چھو لیا تو آسمان سے برسی دعائیں ایسی اپنی محبت ایسی روح عبادت ہم پہ مہربان دو جہاں شکر اللہ والحمد للہ سویش جی بھی بہت بھینکر اے آئی ہیں یہ ہے ایسے کئی چیزیں ہیں دکھ کی چیزوں میں میری ممی کا جانا وہ میرے لیے بہت بڑا دکھ تھا ہیپی برتھ ڈے سنو آلویز آلویز اسٹے بلیسڈ اینڈ سٹے لیکن ہی از آلویز انسپریشنل ٹو می سنو نگم جو ایک مثال ہے آف ہارڈ ورک آف ہیلو رونا ہاؤ آر یو تھینک یو سو مچ دیکھو یہاں پہ ہاں جی تھینک یو ویری مچ میرے میرے ہی دوست بات کر رہے سارے میرے دوست بات کر رہے ہاں تھینک یو سو مچ آپ نے دیکھا پورا بائی چانس کی بات ہے ہاں ڈاکیومنٹ ہو گیا تھا وہ ادروائز میرے پاس کوئی پروف تھا نہیں اس کا کہ کیا ہوا ہے لیکن کبھی کبھی چیزیں ہو جاتی ہیں انسان سوچتا نہیں ہے اور پھر لگتا ہے کہ ارے واہ بائی چانس کی بات ہے کہ ہم ایک ٹربیلنٹ ٹائم سے گزرے بھی اور اس کے بعد سب اچھا بھی ہو گیا اور یہ سب ڈاکیومنٹ ہو گیا تو اس لیے یہ یادگار چیز بن کے آئی اینڈ آئی ایم سو گلیڈ آپ لوگ بھی یہاں پر آئے اور میرے اتنے پیارے فریٹرنیٹی کے لوگ سب یہاں پر آئے کتنا ڈراونا تھا سنو کیونکہ آواز اور ایک سنگر کے لیے مطلب میرے امیجن میں نہیں کر پا رہی میرا نا ایکچولی ہم لوگ کیونکہ اس پروفیشن میں لگاتار رہتے تو ایسے ڈراونے منظر کئی بار آتے ہیں اور اگر وہ شو ایسا تو کوئی چھوٹا بڑا شو نہیں ہوتا لیکن بڑا شو ہوتا بھی ہے کیونکہ جہاں لوگ ٹکٹس لے کے آ رہے ہوتے ہیں اور مجھے پتہ ہے کہ میں ہزاروں لوگوں کو مجھے انٹرٹین کرنا ہے اور لگاتار گانا ہے اور میں لپ سنگ نہیں کرتا ہوں ہم لوگ سنسیئرلی اسٹیج پر گانا پیش کرتے ہیں ایسے کئی بار ہوا ہے گلا خراب ہونا ہے پر ہمیشہ آس پاس کے لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ ہم کیا گزر رہے ہیں دنیا کو پتہ نہیں ہوتا اس بار پہلی بار شاید دنیا کو معلوم پڑے گا یا پڑ رہا ہے کہ جب ایک سنگر کا گلا خراب ہوتا ہے تو اس کے سر پہ کیسے پہاڑ گر جاتا ہے میں دیکھیے بھگوان تو ایک نام ہے کوئی اللہ بولے گا کوئی گاڈ بولتا ہے کوئی ہم یونیورس کاسموس یا جس نے بھی آپ کے اور مجھے بنایا ہے جو شکتی ہے وہ اس کو آگے میں سمرپن کرتا ہی ہوں میں کرتا ہوں بھائی میں سوچتا ہوں کہ ایک لمٹ کے بعد ہمیں نہیں پتا تو اس لیے اس بات کا ہی سرنڈر ہے کہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس میں ہمیں سب معلوم ہے ہمیں سب پتہ چل گیا ہے تو جب ایک پوائنٹ پہ آپ اس کے آگے آپ کو نہیں پتا کہ کیوں ہو رہا ہے یا یہ کیوں ہوا تو نتمستک تو میں سرنڈر کو بہت میں بہت اس کو بلیو کرتا ہوں سرنڈر ففٹی ون ایئرس جرنی میں کوئی ایسا پل ہے جو شیئر کرنا چاہے کافی ڈائیورس زندگی میری ہوئی ہے میں ون ٹریک مائنڈ نہیں ہوں مطلب میں کرونک سنگر نہیں ہوں میں پڑھتا بہت ہوں میں کھیلتا تھا کافی اچھا آئی ایم پریٹی گڈ نمبل ود مائی فیٹ مطلب میں ایکٹیو آدمی ہوں تو ایسی کئی چیزیں ہوئی ہیں جو زندگی میں میری اچھی کلرفل زندگی رہی ہے ہر طرح کے ایموشنس کو میں نے جیا ہے اور اس کا انوبھو کیا ہے ایسے کئی چیزیں ہیں دکھ کی چیزوں میں میری ممی کا جانا وہ میرے لیے بہت بڑا دکھ تھا سکھ کی چیزوں میں میرے بیٹے کا پیدا ہونا وہ اس کا پیدا ہونا دیکھنا اس کو بڑا کرنا اور سکھ کی چیزیں ہیں
लता मंगेशकर जी मुझे बर्थडे में विश कर रही हैं, वो सुख की चीज़ें हैं. बहुत आई हैड अ ब्यूटीफुल लाइफ, ऐसे कई चीज़ें हैं जो मैं याद करता हूँ. हाँ मुझे इनफैक्ट अरिजीत ने भी मैसेज किया था कुछ दिन पहले, द ओरिजिनल AI उससे मुझे भेजा था, क्योंकि कुछ मैं उसने क्या मेरा भेजा था, हाँ आई वाज ट्राइंग, मैं सुरेश वाडकर जी की नकल उतार रहा था, तो उसका मुझे मैसेज आया AI सबसे कोई डेंजरस AI जो बोला था. अब अभी AI में तो वो सुरेश भोसले जी जो भी गए, सुरेश जी भी बहुत भयंकर AI हैं वो भी, तो ये वो एक्टर्स के उसमें AI हैं, तो ये तो एक गिफ्ट ही है मेरे ख्याल से. और क्योंकि हम उस गिफ्ट के साथ में लोगों को रीड करता हूँ, मैं मेरा पास टाइम है लोगों को पढ़ना, कोई कैसे चलता है, कैसे बोलता है, कितना बोलता है, कितना झूठ बोल रहा है, कितना सच बोल रहा है, आई एनालाइज पीपल, तो ऐसे में फिर इम्पर्सनेशन अच्छी हो जाती है. बट जोक्स अपार्ट, बट AI बहुत डेंजरस हो चुका है सिंगर्स के लिए भी, डू यू एग्री ऑन दिस, लाइक बहुत से सिंगर्स के मीम्स बनाए जा रहे हैं. नहीं ऐसा डेंजरस तो हर चीज़ होती है, आग डेंजरस है पर आग से खाना भी बनता है, इलेक्ट्रिसिटी डेंजरस है पर इलेक्ट्रिसिटी से लाइट जलती है, आप सब हम सब काम कर रहे हैं, इट ऑल डिपेंड्स आप इसको इस्तेमाल कैसे कर रहे हैं. तो AI के फ़ायदे भी हैं और अगर इसको ठीक से इस्तेमाल किया जाएगा जा रहा है तो अच्छा ही होगा. सुनो हम जब भी बात करते हैं फिल्मों में गाना बहुत अच्छे गाना सिंगर्स के लिए बहुत अच्छे फिल्में और आपके नाम से जानी जाना, उस पर नेशनल इंटरनेशनल शोज करना, अब कुछ बचा है अचीव करने के लिए? देखिए हर रोज़ कुछ नया होता है, अब आई डेंट एक्सपेक्ट कि मेरा बर्थडे आज आप लोग इतना अच्छी तरह मनाएंगे मेरे साथ में, तो कुछ ना कुछ तो अच्छा दुनिया में होता ही रहता है. मैनिफेस्ट अच्छा करते रहना चाहिए, मैं यही मानता हूँ. आप यकीन नहीं मानेंगे मेरे साथ एक कमाल की चीज़ हुई है, अभी सलीम है यहाँ पे, आप सुन लेना बस, मैं बता रहा हूँ इनकी बात सच्ची, सच बात है, कल रात की बात है. तो मैं अभी हांगकांग में था और मैं सिर्फ जहाँ भी जा रहा था दुकान में वहाँ सिर्फ बैग ढूंढ, मुझे एक तो मेरा बैग आता, देखो मैं काला बैग लेकर घूमता हूँ तो वो थोड़ा छोटा पड़ रहा है मुझे आजकल, तो आपको बता रहा हूँ कैसे होता है लाइफ में. तो मेरे फ़ोन नहीं आते उसमें, दो फ़ोन है मेरे पास में, फिर रियाज का भी फ़ोन है, कभी पासपोर्ट होता तो नहीं आता, तो मैं तब से जा रहा था दुकान में बैग बैग बैग, मुझे कोई बैग नहीं मिल रहा था. तो मैंने सच्ची में बोला कि कॉस्मोस एक मेरे लाइक एक करेक्ट बैग मुझे दे दे बस, जो मैं लगा कर चलूँ और उसमें मेरे फ़ोन भी आ जाएंगे दो तीन, जो रियाज वाला भी है और पासपोर्ट भी आ जाएगा और कभी अगर वॉलेट में कुछ मेरा क्रेडिट कार्ड कुछ आ जाएगा. मैं सोचा और मुझे नहीं मिला. 12 बजे कल रात को केक काटने के लिए निवान रेडी था और अचानक सलीम मर्चेंट जी की एंट्री होती है एंड गेस व्हाट ही गिव्स मी, अ बैग. और अब से अगले कई सालों तक आप मुझे वही बैग पहने हुए देखेंगे. तो ये मैं कहता हूँ दुनिया बड़ी हसीन है, अच्छी अच्छी चीज़ें मांगिए मांगिए कि देना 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 तो सलीम मर्चेंट आ जाएंगे और आपको कुछ गिफ्ट कर देंगे. मैंने तो एक बहुत ही एक अच्छा एक एक दोस्त एक भाई और एक एक सच आर्टिस्ट तो है ही बाकमाल, बट बहुत सारे आर्टिस्ट हमने देखे और हम सब ने देखे, बट एक कमाल का इंसान जो अपनी खुशियाँ अपनी अपनी कला सब कुछ अपने अपने इतने दोस्तों के साथ अपनी दुनिया के साथ जो बांट सकता है वो एक ही है. थैंक यू पूरी दुनिया. मैंने इसलिए बताया कि ही गेव मी सरप्राइज लास्ट नाइट और उन्होंने मुझे आके एक वो जो बैग जो दिया है, इनको पता नहीं कि मैं उसको बैग को लेकर रात को सोया हूँ. मैं इनको नीचे छोड़ने के लिए आया तो मैं तभी बैग लेकर आया, मैं बोला हम मुझे ये बैग छोड़ना ही नहीं है. सो एनीवे थैंक यू सो मच फॉर एवरीथिंग. अच्छा आ जाओ हम दोनों साथ में करते हैं. अरे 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 इतना अच्छा गाना तो आज के लिए आज के लिए एक चीज़ बोलना चाहता हूँ. सो सोनू जी की अच्छाई के बारे में सबने बात की है, लेकिन मेरे बच्चे अमल और अरमान इन दोनों के कैरियर में जो इनका योगदान है ये किसी को पता ही नहीं है और ना ही इन्होंने कभी किसी को बोला होगा या बताया होगा. लेकिन राइट गाइडेंस, सही लोगों को मिलना और सही ट्रेनिंग लेना सब कुछ के लिए, ही वॉज वन पॉइंट कॉन्टैक्ट फॉर अस
I really thank him for that. In every interview of Arman and Amal, they have mentioned Sonu Nigam's name. Yes, and Salim Bachchan. Yeah, both of them are here. Of course, of course. In every interview. But this I wanted to tell Salim also, ke aisa hua hai with Sonu. Matlab ke, matlab we have walked into his house and he has said, this is what you need to do, this is what you need to do, and I'm there to help you. And so both the boys are thankful to him and to Salim sir. Thank you so much. Now go. Shukran Allah, walhamdulillah. Shukran Allah, walhamdulillah. Nazron se nazre mili to jannat si main ki fizaye. लब ने जो लब छू लिया तो आसमां से बरसी दुआएं ऐसी अपनी मोहब्बत ऐसी रूहे इबादत हम पे मेहरबान दो जहां शुक्र अल्लाह We are all blessed to share this moment with the legend. I always call him, जैसे हमारे wonders हैं world के, हमारी music industry का अगर कोई wonder है, the first and only wonder, it's Sonu Nigam. बिल्कुल नहीं, हम दोनों पापा और मैं दोनों, हम लोग ने काफ़ी साथ में वक्त बिताया है और म्यूज़िक को लेकर यार जो भी इधर उधर की, वी रियली हैड अ वंडरफुल टाइम टुगेदर. और आज इस मौके पर ये जो एक डॉक्यूमेंट्री जो हमें देखने का मौका मिला, सबसे पहले उसके बारे में थोड़ा सा हम ज़रूर बोलना चाहते हैं, क्योंकि दोनों हम सिंगर्स हैं और इस तरह की कभी डॉक्यूमेंट्री बनी नहीं है. कि हमेशा यही लगता है कि सिंगर स्टेज पर गाते हैं और गाना ही है, उनको यही करना है, लेकिन उसके पीछे की जो मेहनत होती है उसके बारे में ये जो छोटी सी डॉक्यूमेंट्री हमने देखा, सो वी कुड रियली रिलेट विद इट एंड कनेक्ट विद इट. साथ साथ ऑफ कोर्स सोनू निगम जो एक मिसाल है ऑफ हार्ड वर्क, ऑफ फोकस, ऑफ कॉन्स्टेंटली यू नो गिविंग हिज बेस्ट अक्रॉस द वर्ल्ड. एंड ऑफ कोर्स हम, मैं तो उनसे उम्र में थोड़ा बड़ा ही हूँ, लेकिन ही इज़ ऑलवेज इंस्पिरेशनल टू मी. एंड हैप्पी बर्थडे सोनू, ऑलवेज ऑलवेज स्टे ब्लेस्ड एंड स्टे सॉलिड. Yeah, wishing Sonu ji a very happy birthday, and to all his fans must be really happy today. Aaj yahan hai sab log, hum bhi fans hain, dost hain, friend hain, brothers hain, and exactly it's very important ki jo dikhaya unhone document karke aur khoobsurat se kya jis pura team ko bhi all the best. The emotions are true and honest, and ye hum जिससे बीतते लोगों को लगता है वही कि एक स्टार है, स्टेज पे आके मज़े कर देता है, लेकिन उसके पीछे जो मेहनत है. और ये अभी जो खुद कह रहे कि 50 पे, तो यंग वंस व्होएवर इज वाचिंग द डॉक्यूमेंट्री रियलाइज कि ये एक साल कर लिया, 10 साल कर लिया, नहीं, ये टिल यू आर ऑन यू हैव टू डू इट, एंड एज मच एज यू डू हार्ड वर्क यू विल बी ऑन, अदरवाइज इट इज़ अ प्रोसेस, ऑन गोइंग प्रोसेस. तो इट्स अ ब्यूटिफुल डॉक्यूमेंट्री टू शो वट गोज बिहाइंड, यू नो हाउ मच डिसिप्लिन a rock star goes behind. He looks like a rock star, but bahut discipline hota hai. That's what Sonu ji has beautifully documented. Can you please repeat the question? I know. Sorry, इतना लंबा था कि कुछ समझ ही नहीं आया. था. लेकिन हाँ, डेफिनेटली क्या हो जाता है कि कई बार हमें लगता है कि हम खुद को इतना सीरियसली ले ना ले, लोगों को ये देखना यू नो मज़ा आएगा, पसंद आएगा, नहीं आएगा, इन चीज़ों में हम उलझ जाते हैं. लेकिन जब कोई ऐसी चीज़ आ जाती है सामने, तो लगता है कि नहीं, ये बनना बहुत ज़रूरी था और लोगों तक ऐसी बातें पहुँचनी बहुत ज़रूरी है. एंड ऑफकोर्स जो चीज़ें हो चुकी हैं उनके बारे में आप कुछ नहीं कर सकते, लेकिन आइंदा आगे ज़रूर अगर ऐसे डॉक्यूमेंट्स लोग बनाएँ और लोगों तक अपनी बात रखें, तो इट विल बी वेरी वेरी हेल्पफुल फॉर एवरीवन. थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू.